गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, नाउ यू आर इन क्लास 8 एंड आई एम गोइंग टू टीच यू इंग्लिश ग्रामर। सो टुडेज टॉपिक इज लेसन 2 एडजेक्टिव। नाउ ओपन पेज नंबर 8 इन योर ग्रामर बुक, पेज नंबर 8, चैप्टर 2 एडजेक्टिव। एज यू नो द एडजेक्टिव इज अ पार्ट ऑफ स्पीच। ओके, सो देयर आर 8 काइंड्स ऑफ पार्ट्स ऑफ स्पीच एंड यू हैव स्टडीड इन अर्लियर क्लासेस आल्सो, इन क्लास 2nd, 3rd, 4th, in those classes also, but today once again we are going to discuss about adjective. So the first thing is ki what is the definition of adjective, what is an adjective, that answer you must tell. And I think that I told you that from beginning classes, from your earlier classes, you are knowing about noun, pronoun, verb, adverb and adjective and so many other. So adjective in those classes, means in your, at your beginning classes, you were told adjective as the qualifying words or describing words are called adjectives. Qualifying or describing words are called adjectives. But in this class, now you have class 8 standard and the things must be wider, must be given with wide explanation. So now you will say the word which qualify or describe a noun or pronoun is called adjective, right? The verb which qualifies or describes a noun or a pronoun is called an adjective. Okay, but if you are saying words, then the words which qualify or describe noun or pronoun are called adjectives. Got it? In your book also the same definition is given, that an adjective is a word which describes a noun or pronoun. So it can be said the describing word, means both the definitions are mixed up here. दोनों definitions को यहाँ पर मिला दिया गया है, mix कर दिया गया है, अपने beginning classes में अपने पढ़ा है कि describing words are called adjectives, qualifying words are called adjectives, right? तो adjective का मतलब होता है qualify करना, define करना या describe करना किसी noun या pronoun को. Now again, another definition is given, an adjective is a word which tells us the quality of a noun or pronoun. So altogether I can say the words which qualify or describe a noun or pronoun are called adjectives. Got it? So this is the definition of adjective. You have to learn it also. Aap book se bhi kar sakte ho, likh sakte ho, aur jo maine aapko bataya usko bhi aap learn kar sakte ho. Theek hai? Now after that we will discuss about kinds of adjectives. So the next topic is given kinds of adjectives. So how many kinds of adjectives are here? Seven. Very good. Seven kinds of adjectives that are given in your book. So first one, the adjective of quality. Second one, adjective of quantity. Third one, adjective of number. Fourth one, demonstrative adjective. Fifth one, interrogative adjective. Sixth one, possessive adjective and seventh one, distributive adjective. So we will discuss about it one by one. Now we will start with the first one, adjective of quality. Your book is definition is given here ki an adjective of quality shows the what kind of a noun or pronoun is. An adjective of quality shows what kind of a noun or pronoun is. But you can say what kind of means quality. What kind of means quality? किस तरह की कोई चीज है वही उसकी क्वालिटी है. You said that Ram is a good boy. Ram is noun and about Ram, about that noun, what you are saying that Ram is a good boy. Ram एक अच्छा लड़का है. So good, the word good is quality of Ram. Sohan is a bad boy. Sohan is an ugly boy. वो एक भद्दा लड़का है, गंदा लड़का है. He is honest. एक प्रोनाउन को आप डिफाइन कर रहे हो, ही इज ऑनेस्ट, ही इज ऑनेस्ट, कोई ईमानदार है, ऑनेस्ट. तो ये ऑनेस्ट, अगली, गुड, बैड, दीज आर एडजेक्टिव्स, एन एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी. नाउ अगेन वन मोर थिंग, फ्रॉम योर अपार्ट फ्रॉम योर बुक, बुक से बाहर एक और चीज बता रहा हूं, क्वालिटी. द वर्ड क्वालिटी, क्वालिटी मीन्स यू कैन से शेप, साइज एंड कलर, right? Basically shape, size and color, and after that some more things that are related to quality. ऐसी चीजें जो आप shape, size और color के अलावा इसके अतिरिक्त इनको छोड़कर
क्वालिटीज की जब आप बात करते हो कि कुछ और चीजें राइट गुड बैड, और जब आप टॉल शॉर्ट फैट थिन ब्लैक व्हाइट ये सारी शेप साइज और कलर की कैटेगरी में आते हैं, तो लुक एट इट हियर ऑल टुगेदर यू कैन से एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी किसी भी वस्तु के बारे में या किसी भी नाउन या प्रोनाउन के शेप साइज कलर या उसकी क्वालिटी अदर क्वालिटीज के बारे में डिफाइन करने वाले वर्ड्स एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी कहलाते हैं राइट। नाउ द सेकंड वन इज गिवन एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, टू थिंग्स आर हियर सेकंड एंड थर्ड डेफिनेशन बोथ आई वांट टू कंपेयर देम राइट। सो सेकंड वन इज गिवन एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी एंड थर्ड वन इज गिवन एडजेक्टिव ऑफ नंबर, व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन क्वांटिटी एंड नंबर, दोनों चीजें मात्रा, दोनों चीजें किसी चीज की मात्रा को बताने के लिए होती हैं क्या उनके नंबर को बताने के लिए होती हैं, बट व्हाई दे आर डिफाइंड सेपरेटली क्वांटिटी एंड नंबर। लेट अस नो, नाउन में आप पढ़ते हो दो तरह के नाउन होते हैं, एक होता है काउंटेबल नाउन एंड सेकेंड वन अनकाउंटेबल राइट। तो काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन्स के बारे में आपने पढ़ा है, काउंटेबल नाउन्स द नाउन्स विच कैन बी काउंटेड एंड काउंटेबल विच कैन बी काउंटेड विच कैन नॉट बी काउंटेड, जिनको आप काउंट कर सकते हो। सो मेनी थिंग्स आर हियर एज नाउन इन दिस वर्ल्ड, सो यू कैन सी बॉयज गर्ल्स ह्यूमन बीइंग को आप काउंट कर सकते हो, टू बॉयज थ्री गर्ल्स फाइव फाइव 2,200 व्हाटएवर ओके, बट इफ यू आर गिवन सम वाटर कैन यू काउंट इट, कैन यू काउंट इट, नो सर, काउंट इट इन नंबर दैट वन वाटर टू वाटर थ्री वाटर फोर वाटर नो, देन ऑल्सो वी कैन मेजर इट, फिर भी हम उसकी मात्रा बता सकते हैं, मात्राएं दोनों की बता सकते हैं, काउंटेबल नाउन्स के नंबर को बताते हैं उनकी संख्या को बताते हैं, अनकाउंटेबल नाउन्स की मेजरमेंट को बताते हैं, बट इट ये समझ में आ रहा है। तो नंबर और क्वांटिटी में ये दोनों को बांटने का रीजन सिर्फ ये होता है कि द थिंग्स विच आर विच कैन बी काउंटेड विच आर काउंटेबल दोज विल कम इन कैटेगरी ऑफ नंबर एंड द थिंग्स विच आर अनकाउंटेबल दोज विल कम इन कैटेगरी ऑफ क्वांटिटी। नाउ इन एग्जांपल वी विल नो देयर आर 20 बॉयज ओके, now I have written in number but you can write like this also 20 boys, now 20 boys there are 20 boys and 20 boys are playing in the field, so boys how many boys 20, this is exact number, this can be counted, and now if you are saying that which kind of adjective is this, so you will say this is adjective of number, kya kahenge adjective of number, but again you are saying there is a little yeah there is ye bhi hata do there is water in the field, there is water in the field okay, there is water in the field, ab aap bolte ho this is to now, but if you are saying there is a glass of वाटर, देयर इज अ ग्लास ऑफ वाटर इन द फील्ड, मान लो फील्ड के अंदर ही मेजरमेंट एक आपने लिया कि पानी कितना है अ ग्लास ऑफ वाटर राइट, या फिर आपने कहा इन द फील्ड हटा दीजिए इन द पॉट कह लीजिए बर्तन में ठीक है, इन द पॉट या इन द जग व्हाटएवर, तो अ ग्लास ये जो क्वांटिटी आप बता रहे हैं पानी कितना पानी है अ ग्लास वन ग्लास राइट, बट आप ये कह सकते हो सर वन टू थ्री ग्लास, नाउ वी आर सेइंग एज काउंटेबल नाउन, देन अगेन यू कांट काउंट वाटर, उस एक ग्लास पानी को अगर आपको काउंट करने को कहा जाए कैन यू काउंट, कैन यू काउंट, अब एग्जांपल एक और देता हूं कि देयर इज अ टीम ऑफ बॉयज, देयर इज अ टीम ऑफ बॉयज, हमने ये नहीं कहा कि 20 बॉयज, चलो ये हटा देते हैं, देयर इज अ टीम ऑफ बॉयज, इज अ टीम ऑफ बॉयज टीम ऑफ बॉयज राइट, तो अ टीम इन दैट टीम यू कैन काउंट, इन दैट टीम यू कैन काउंट द नंबर ऑफ बॉयज, बट इन दैट ग्लास ऑफ वाटर यू कांट काउंट नंबर ऑफ वाटर, जिन चीजों को आप काउंट नहीं कर पाओगे उनको एडजेक्टिव ऑफ
क्वांटिटी में रखा जाएगा, किसमें रखा जाएगा? क्वांटिटी ऑफ क्वांटिटी। एज यू कैन सी द एग्जांपल फ्रॉम योर बुक आल्सो, देयर आर 85 टीचर्स इन द स्कूल। इन आवर स्कूल देयर आर 85 टीचर्स। नाउ यू कैन काउंट द टीचर्स, दे आर एक्चुअली एग्जैक्टली 85। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, लाइक दिस यू कैन काउंट देम। बट इफ इट इज सेड दैट दो, सॉरी, it is said that they ate some rice yesterday. उन्होंने कल कुछ चावल खाया। कितने चावल खाए? अगर आपसे पूछा जाए कितने चावल खाए, how many, you can't count. 1 2 3 4 5 rice, no, you can't count. So for that you will say like कुछ चावल खाया, and that will come in category of quantity. बात समझ में आ रही है? सबको समझ में आ रही है? तो it is very general, the things which can be counted, those are counted, and adjective for these nouns will come in category of adjective of number, but which are uncountable, jinko aap count nahi kar sakte ho, unke liye use kiye jane wale adjectives adjective of quality kehlayenge. One more thing that is not given in your book, that these both means adjective of quantity and adjective of number. Quantity, क्वांटिटी का हिंदी होता है बेटा मात्रा। क्या होता है? मात्रा, मात्रा, ठीक है। और नंबर बोलते हो, नंबर की हिंदी होती है संख्या। क्या होती है? संख्या, संख्या, ठीक है। तो मात्रा और संख्या, इन दोनों के भी दो दो काइंड्स होते हैं। एक होता है डेफिनेट और दूसरा इनडेफिनेट। इसका भी होता है डेफिनेट और इसको इनडेफिनेट, राइट। अब ध्यान देते हैं डेफिनेट और इनडेफिनेट। डेफिनेट इनडेफिनेट में भी फिर काउंटेबल और काउंटेबल की बात आती है। Only then you can say that these are quantity, adjective of quantity or adjective of number. कैसे आता है उसको दिखाता हूँ। Definite means होता है निश्चित और indefinite means अनिश्चित। जब आप quantity की बात में निश्चित और अनिश्चित कैसे बोलते हैं? जैसे आपने बोला कि give me a glass of milk, मुझे एक गिलास दूध दो, तो that amount, that quantity is definite, confirm है कि आपको दूध only one glass of water चाहिए। It is another thing that it can't be counted. आप milk को count नहीं कर सकते हो। You can't count milk. आप milk को count नहीं कर सकते हो, but उसके measurement को तुम count कर रहे हो ना। You can count its measurement. आप इसके measurement को count कर रहे हो। आप बोल रहे हो कि a glass of milk, तो जो milk आपका है quantity में आ रहा है, but that is definite quantity. आपको you want only one glass of milk. But if you are saying give me some milk, give me a little milk, मुझे थोड़ा सा दूध दे दो, now again it is uncountable, but quantity is also not fixed, that is not definite. So indefinite में आ जाएगा। चलिए number में definite और indefinite को देखते हैं। You said that five boys are playing in the field. Boys are countable, number में आएंगे, but definite है या indefinite है ये देखते हैं। You said that five boys are playing in the field. पांच बच्चे हैं, पांच लड़के हैं जो फील्ड में खेल रहे हैं। Now you can count. But again you said that some boys are playing in the field. कुछ लड़के फील्ड में खेल रहे हैं। Now that can be five also, that can be 500 also. Right? Yes, sir. कुछ भी हो सकते हैं, वो five भी हो सकते हैं, 500 भी हो सकते हैं, तो that is not confirmed. That is not definite. आपने उनकी संख्या को definitely बताया, वो किस category में आएगा? Indefinitely. समझ आ रही बात? तो दोनों के दो दो kinds होते हैं. Got it? Now the next topic is demonstrative adjective. We are going to discuss about demonstrative adjective. The fourth one. First, second, third, I told you. Now fourth one. Demonstrative. देखिए demonstrative word demonstration word से बना हुआ है, demonstrate से बना हुआ है। The word demonstrate, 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 demonstrate word से demonstration और demonstrative word बना हुआ है। Demonstrate का मतलब होता है to point, संकेत करना, इशारा करना, इशारा करना, किसी भी चीज की तरफ इशारा करना। Demonstrative word कौन कौन से होते हैं, words कौन कौन से होते हैं? आप बोलते हो this, that, these, those, right, and etc. Here, there also, right? यहाँ वहाँ आप बोलते हो, here, यहाँ पर, संकेत कर रहे हो, उसकी चाबी कहाँ है, उसकी कार वहाँ है। Here, there, these are the words used for demonstration.
डिमोस्ट्रेट, टू डिमोस्ट्रेट समथिंग, किसी चीज को इशारा करने के लिए। डिमोस्ट्रेटिव प्रोनाउंस भी होते हैं, डिमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव भी, ठीक है ना। अब इनके अंदर भी डिफरेंस देखने की कोशिश करते हैं कि दीज वर्ड्स आर यूज्ड इन अ सेंटेंस तो हाउ वी कैन क्लियरिफाई, हाउ वी कैन आइडेंटिफाई दैट इट इज डिमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन और इट इज डिमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव। चलिए पहले एक जनरल एग्जांपल मैं आपको देता हूं। मैंने ये कहा कि दैट बॉय इज इल, वो बच्चा बीमार है, दिस इज एग्जांपल, वो लड़का बीमार है, got it। जनरली आपने देखा कि दैट वर्ड इज यूज्ड, सो इट इज डिमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव, बट वन मोर कंफ्यूजन इज हियर दैट एक्चुअली व्हेन द वर्ड is used as demonstrative adjective and the when the word is used as demonstrative pronoun. आपने कहा that is my book, वह book मेरी है, and again you told that book is mine, right? Two sentences are here. That is sir, my book. That sir, book is mine. वो storage को लगे हुए हुए हैं। बंद हो गया? Yes sir. मैं पढ़ने वाला था। Storage? Storage नहीं, video की length ज़्यादा हो गई होगी। तो बंद कर दी। था सर। बंद कर दी उसको कि अपने आप बंद हो गया। हो गया बस save हो गया। फिर चलने लगा क्या? हो सकता है record ना हुआ हो। नहीं।